अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होगा और मैं भी ठीक हूँ। तो चलिए आज की रेसिपी की तरफ, जो कि है चिकन कढ़ाई। आग मैंने जला ली थी और चिकन को कर दिया था मेरी मैरिनेशन। साथ में लेते हैं 3 अदर टमाटर, एक प्याज, हाथ ग्राइंडर से कर लेते हैं ग्राइंड। घी लेते हैं, अब डालते हैं कढ़ाई में। कढ़ाई में डाला घी, हो गया गरम, डाल दिए साथ में प्याज। प्याज हो गया फ्राई, डाल दिए अब टमाटर का पेस्ट। अब थोड़ा सा डाल दिया पानी, जाके हो गया ग्रेवी फाइनल। अब डालते हैं जो मैरिनेशन चिकन कर रखा था वो। तो ये देखिए थोड़ी सी छोटी सी नन्ही मुन्नी सी कढ़ाई। अब लेते हैं धनिया, अदरक। ये देखिए इसका कलर कैसे आया है। धूप में बना रही थी, दोपहर का टाइम था, तो मेरे हस्बैंड ने कहा कि बेगम चिकन लाया हूँ, कढ़ाई बनाते हैं। एक अदद डालता, 1 चम्मच डाला देसी घी। ये देखिए फाइनल लुक बहुत ही पसंद आया था। मिलते हैं अगले ब्लॉग में। अल्लाह हाफिज़।